वेलकम टू वनडे एग्जाम। आज हम आरआरबी एनटीपीसी ग्रुप डी सीटीईटी एग्जाम 2019 में पूछे जाने वाले जीके के टॉप 10 क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को पूरी देखिए और वीडियो को ध्यान से देखिए। वीडियो के लास्ट में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा, उस क्वेश्चन का आंसर वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1। किसी निम्न स्तरीय वस्तु की मांग में गिरावट उपभोक्ता की आय में के साथ होती है। ए वृद्धि, बी गिरावट, सी स्थिर, डी दोगुना। आंसर ए वृद्धि। क्वेश्चन नंबर 2। संघ सूची और समवर्ती सूची के विषयों पर कानून बनाती है। ए लोकसभा, बी रक्षा मंत्रालय, सी प्रधानमंत्री कार्यालय, डी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। आंसर ए लोकसभा। क्वेश्चन नंबर 3। चोल अभिलेखों में उल्लेखित भूमि की विभिन्न कोटियों के अनुसार को किसी विद्यालय के रखरखाव की भूमि कहा जाता है। ए बेलन वगई, बी ब्रह्मदेश, सी सालाभोग, डी देवदान। आंसर सी सालाभोग। क्वेश्चन नंबर 4। राजकुमार सलीम आगे चलकर सम्राट कहलाया। ए बाबर, बी हुमायूं, सी जहांगीर, डी अकबर। आंसर सी जहांगीर। क्वेश्चन नंबर 5। पृथ्वी की सतह पर शैलों के टूटने से की क्रिया होती है। ए अपरदन, बी अपक्षय, सी संघर्षण, डी अपघर्षण। आंसर बी अपक्षय। क्वेश्चन नंबर 6। जैविक नाम प्रायः किस भाषा से प्राप्त होते हैं। ए फ्रांसीसी, बी लैटिन, सी मैक्सिकन, डी जर्मन। आंसर बी लैटिन। क्वेश्चन नंबर 7। रोडोफाइसी के सदस्यों को प्रायः शैवाल कहते हैं। ए हरा, बी भूरा, सी लाल, डी पीला। आंसर सी लाल। क्वेश्चन नंबर 8। आपतित किरण आपतन बिंदु पर और परिवर्तित किरण सभी एक तल में होते हैं। ए पृष्ठ, बी स्पर्श रेखा, सी अभिलंब, डी परावर्तन कोण। आंसर सी अभिलंब। क्वेश्चन नंबर 9। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में हमें चुने हुए को दाईं ओर खिसकाने की अनुमति देता है। ए डिक्रीज इंडेंट, बी इंक्रीज इंडेंट, सी दोगुना इंडेंट पैराग्राफ, डी एकल इंडेंट। आंसर बी इंक्रीज इंडेंट। क्वेश्चन नंबर 10। यह है लास्ट क्वेश्चन। निम्नलिखित में से तूतिया किसका अन्य नाम है। ए कार्बन सल्फेट, बी ऑक्सीजन, डी सी कॉपर, डी मैग्नीशियम ऑक्साइड। आंसर ए कॉपर सल्फेट। यह है अगली वीडियो का क्वेश्चन। सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखने पर वायरस की रचना किसके समान दिखाई देती है। ए क्रोन, बी रिंग, सी फिश, डी लंग्स। आंसर ए क्रोन। यह है आज का क्वेश्चन। माचिस के रगड़ने वाली सतह पर चूर्णित कांच और थोड़ा लाल लगाते हैं। ए एंटीमनी, बी आर्सेनिक, सी सिलिकॉन, डी फास्फोरस। इस क्वेश्चन का आंसर वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे हमारी अगली आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप वीडियो को तुरंत देख सकें। और अपने स्टेट संबंधी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप में इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।